हे गाइस, वेलकम बैक टू नागेंद्र नायक नैरेटिव्स। मैंने बोला तो था पिछले वीडियो में कि इससे पहले का वीडियो अगर देखना है तो हॉर्नाडो वाला वीडियो देखो। बट ये देखो यार, ये क्या नज़ारा है। ऐसे बादल मतलब घिरे हुए थे। कड़सा तक तो रास्ता अच्छा था, लेकिन इतना ब्यूटीफुल तो था नहीं कि मतलब बादल इतने निचले लेवल पे होके नहीं था। सो आई कुडंट स्टॉप माई सेल्फ फ्रॉम व्लॉगिंग। सो देयर यू गो। बहुत मज़ा आ रहा है यार। ये जैसे मतलब छाती पे मार के जा रहा है ना बादल, इतना ब्यूटीफुल फीलिंग है इसका। मैंने अपना जैकेट का भी जिप खोल दिया था कि वो फील हो ठंडा। देखो कितना मस्त है। अभी यहाँ से अपन जाएंगे समसे के चेक पोस्ट पे जाके वहाँ पे एक RFID लेना है। आ गया, हम लोग पहुँच गए। रुको। हाँ, ये चेक पोस्ट पहुँच के अभी जैसे कहीं यही बाजू में है यार। ऑलमोस्ट पहुँचे हुए, फिर याद नहीं आ रहा। चलो ठीक है, और आगे कोई एक सिटी आएगा, सिटी नहीं मतलब ऐसे एक कस्बा जैसा आएगा। तो वहाँ पे रुका के RFID एक कूपन लेना है, क्योंकि कुद्रेमुखा के बीच वाला एरिया जो है वो रिस्ट्रिक्टेड एरिया है। तो वहाँ जाके कूपन लेके या टोकन लेके उसके बाद आगे बढ़ना है। वहाँ पे वाइल्ड लाइफ मिलने के चांसेस है। मैं काफ़ी बार गया हूँ मैं, ऐसा नहीं है कि मेरे को एक बार भी दिखा है। बट इन एनी केस, when you ride, you always expect to find something interesting. So that is how it goes. ये लो, चेक पोस्ट आ गया। K20 Nagendra 901 Kubne Udupi. Thank you. So this RFID you will have to carry and show this at SK border, so that because the between area is a forest area, so you can't stop by there. चलो, टोकन तो मिल गया। अब हमारे पास ऑलमोस्ट 1.5 घंटे के आसपास है टू क्रॉस टू द अदर चेक पोस्ट एंड सरेंडर दैट RFID टैग। यहाँ पे सड़कें फिर से उतनी अच्छी नहीं है। यू कैन सी द पॉट होल्स ऑन द रोड, बट ये नज़ारा इतना ब्यूटीफुल है कि मज़ा आ जाता है। सी दिस पर्टिकुलर स्ट्रेच, ये बहुत पहले से काफ़ी फेमस स्ट्रेच है। बाइकर्स यूज्ड टू ऑलवेज कम बाय दिस रूट। यहाँ पे काफ़ी चीज़ें हैं देखने को जो बहुत सुंदर है। वन थिंग इज़ कुद्रेमुखा इटसेल्फ। ठीक है, वो पहले तो कुद्रेमुखा टाउन यूज्ड टू बी अ वेरी पॉपुलर डेस्टिनेशन। आजकल फ़िलहाल ये है कि देयर आर अ लॉट ऑफ परमिशंस एंड अप्रूवल्स दैट यू नीड टू गेट टू विज़िट कुद्रेमुखा। एक उन्होंने बाकायदा पूरा एक सिटी बनाया था, वो आयरन और एक्सट्रैक्शन वाला या प्रोसेस वाला जो भी वहाँ पे प्लांट है फॉर द वर्कर्स देयर। एक पूरा टाउन बनाया था बाकायदा उन्होंने, जिसमें स्कूल था, ATM मशीन्स थे, बैंक था एंड व्हाट नॉट एवरीथिंग। आज क्या हुआ है दैट एंटायर प्लेस इज़ अ खंडर। ये देखो, ये देखो, ये जो दिखा ना, ये हैंगिंग ब्रिज है। पिछली बार जब हम लोग ग्रुप के साथ आए थे वो टाइम में वी हैड स्टॉप्ड बाय। माय ओनली कंसर्न इज़ लास्ट टाइम एक जंक्शन से दूसरे जंक्शन निकलने टाइम पे आई टुक मोर टाइम देन व्हाट वाज परमिटेड। तो उस वजह से आई डोंट वांट टू हैव दैट डिले एंड पे फाइन्स अगेन। तो आई एम नॉट स्टॉपिंग बाय दिस टाइम। Yeah, so this entire town has been completely evacuated for some reason. Nobody lives there. So it is actually called the ghost town right now. यहाँ पे आ गया ना हम लोग। यस, सी कुद्रेमुखा आ गया। दिस इज़ द मेन जंक्शन ऑफ कुद्रेमुखा। इसके बाद यहीं पे एक डैम भी है।
देन अगेन अगर यहाँ पे ट्रैवल करना है तो आई थिंक यू नीड राइट परमिशंस एंड पेपर वर्क टू कम हियर, और यहाँ पे कुछ गवर्नमेंट एजेंसीज भी है। ये एक स्पॉट देख लो, ये एक स्पॉट देख लो, वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल वैलीज अराउंड। स्पेशली दिस पार्ट, नो पता नहीं इसमें कैसे दिख रहा है, इट्स सो पिक्चरस्क, ठीक है, जो भी था, ठीक है। यहाँ पे these are jungle areas, says that RFID has some time limit before which I have to reach the other checkpoint, so ज़्यादा टाइम नहीं स्पेंड करते, but this is something that I really wanted to show. Very beautiful one, and now let's go. सो या यहाँ पर वो वाइल्डरनेस रिसोर्ट्स भी है कुद्रेमुखा में, which is government resort, so you can book a stay there, which will give you the necessary permission, and उन्हीं की गाड़ी होगी जो which will take you to the peak, the Kudremukha peak, and you can see the sunrise there. So क्योंकि वहाँ पे नॉर्मली बाइक्स या सादे कार तो नहीं चलेंगे, तो वहाँ पे you'll need those jeeps which the government which those resorts have, so that comes as a part of the package. ये एक जो स्ट्रेच है ना, ये बहुत ब्यूटीफुल स्ट्रेच है जहाँ पे एकदम खुला हुआ आसमान मिलेगा और साइड में इतनी अच्छी ग्रीनरी मिलेगी। इनफैक्ट यू नो द ग्रीन कलर इटसेल्फ इज सो आई कैची हियर, बहुत प्लेजेंट फीलिंग होता है। माई ओनली कंसर्न इज अभी मेरे बैग में कुछ इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, हालांकि हाँ वो रेन को देखो, ये बोला था मैंने वो वाइल्डरनेस रिसोर्ट, तो दिस इज समवेयर यू कैन एक्चुअली कंसिडर स्टेइंग फॉर ओवरनाइट एंड यू नो टेकिंग दैट टूर टू द टॉप ऑफ द क्लिफ। एनीवेज अभी वही है कि इतने बादल थे और रास्ते में अभी तक बारिश नहीं मिली, दैट इज़ लकी, बट I'd like to get drenched right now क्योंकि मज़ा आ रहा है। एंड द पेपर वर्क दैट आई हैव इज़ इन अ सेफ वाटरप्रूफ बैग, तो देखते हैं बारिश का मज़ा भी उठा लिया जाए। एंड आ गया देखो बारिश, हल्का बारिश है बट ऑलरेडी ठंडा था यार, एंड नाउ इट इज़ गेटिंग इवन बेटर। ये देखो, बस अभी मेरे को सड़कों का इशू शुरू हो जाएगा क्योंकि एक तो गड्ढे हैं, पानी भर जाएंगे तो पता नहीं चलता कि गड्ढे कितने डीप है, तो वो एक चीज़। यहाँ पे देखो, मैंने जैसे बोला था कुद्रेमुख हो गया और वो हैंगिंग ब्रिज हो गया, उसके अलावा यहाँ पे अब थोड़ा आगे जाते हनुमानगुंडी आता है। हनुमानगुंडी इज़ ऑल्सो वाटरफॉल, यहाँ पे तुमको आई थिंक 150 के आसपास के स्टेप्स उतरने पड़ेंगे नीचे, और यूजुअली इट यूज़ टू बी अ पिकनिक स्पॉट। हम लोग स्कूल के टाइम पे भी, कॉलेज के टाइम पे भी हम लोगों ने बाकायदा यहाँ पे टूर डाला एक्सक्लूसिवली फॉर दिस प्लेस, ठीक है। तो सुबह पहुँचते थे, शाम तक वी यूज्ड टू कैरी ऑल द फूड स्टफ एंड ऑल, हैंग आउट देयर, चिल फॉर अ वाइल एंड ऑल, एंड देन गो बैक। लेकिन अभी फ़िलहाल आई थिंक बिकॉज ऑफ द नक्सल रीजन्स और बिकॉज ऑफ वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन, ये एग्जैक्टली नहीं पता, बट वी हैव रीच्ड हियर। ಬೇಗ ಬಂದಿದೆನಾ? ಬರಬಾರ್ದಾ? ಫೈನ್ ಇದೆ. ಅರ್ಧ ಗಂಟೆ ಬೇಗ ಬಂದ್ರಿ ಸರ್. 17:40 ಗಂಟೆಗೆ ಬರಲಿಕ್ಕೆ 17:22 ಆಗೋದು ಅಷ್ಟೇ. ಇದು ಹೇಳಿರಲಿಲ್ಲ. ಹೌದು ಸರ್, ನಾನು ಲೇಟ್ ಬರೋದಿದ್ರೆ. ಹೌದಾ? ರೈಟ್, ಓಕೆ, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. Anyways, so the RFID has been submitted.
यहाँ से रास्ते ख़त्म हो गए. Let's stop by for a quick tea and from then on let's carry on. I'm kind of 15 minutes to 20 minutes away from Karkala, so it only makes sense to have some nice chai before we proceed further. So there you go. So this ride was from Samse to South Canara border, which passes through Kudremukh and Hanmangundi and the roads. As you saw in the beginning, they gave us a RFID tag, that is to pass between these two checkposts. Otherwise, stopping over and things are not allowed. So last time I took a longer time than the stipulated time, and I had to pay fines. So I did not stop by anywhere. I came down and I realized that I am early than the stipulated time. So I think this is basically because they want us to maintain a speed limit or something. But it was raining cats and dogs. What could I have done? So the speed was maintained. The roads were really bad, so I couldn't have, speeded. Is that the word? I don't know. But anyways, now I'm here, and I need to check my bags as well. Okay, I didn't stop by for two reasons. I mean, I have my laptop and documents and stuff in the bag, but I did not stop for two reasons. One thing is, forest area, it is not allowed to stop. Although people were stopping, that's their problem and the forest authorities problem. I did not want to stop. The second thing is, it was raining so heavily. If I open the bag to see if it is getting drenched, it is going to get further drenched. So rather, now the rain stopped, so let me just stop by for a tea and open the bag and check and stuff. So this is what it is. Thank you so much for watching this vlog again. Stay tuned for other content, and let me know if you like these kind of vlogs where I don't talk, it's just the bike ride. So if that is the thing, I'd love to put more of those contents. See ya, bye bye.